ये बॉडी लैच है, इसमें भी दिक्कत आ गई है। ये इस तरह से लॉक होता है। ये नया बॉडी लैच है। ये लग गया कवर, ये पेच लग गया, कनेक्टर लग गया फिक्स। ये कनेक्टर लग गया, ये भी लग गया, यहाँ भी लग गया, ठीक ओके। डन। अब चला के चेक करते हैं। फैन चलने लगा।